दोस्तों, आज हम अपने निश्चू भाई के ट्रैक्टर स्वराज को साफ कर रहे थे। तभी गुरुवीर भाई अपना बहादुर घोड़े को लेकर हमारे पास आए और स्वराज से टोचन करने के लिए बोलने लगते हैं। और फिर हमने हाँ बोलकर दोनों ट्रैक्टरों को टोचन के लिए तैयार कर दिया। निश्चू भाई के फैन चैनल को सब्सक्राइब करें। और फिर बहादुर घोड़ा और अपने स्वराज का खतरनाक टोचन का मुकाबला चला और अपना ट्रैक्टर स्वराज उसे मुकाबले को जीत कर ले गया। कमेंट में ओपी स्वराज कमेंट करें। जिसकी कमेंट में सबसे ज्यादा लाइक होंगे उसे न्यू अपडेट का एपी के